हाय फ्रेंड, आज हम बनाएंगे काढ़ा जो सर्दी जुकाम बुखार के लिए घरेलू रामबाण उपाय है। इसके लिए मैंने 8 से 10 काली मिर्चें ली हैं और 8 से 10 ही लौंग लिए हैं मैंने। और इसके बाद मैंने 1 चम्मच फ्रेंड हल्दी ली है। इन सभी चीज़ों से हमारा जुकाम बहुत अच्छे से दूर हो जाता है। और मैंने 1 चम्मच अजवाइन लिया है, 2 तेज़पत्ता लिए हैं फ्रेंड। मैंने ये तुलसी के पत्ते और उसकी जो मजरी होती है वो भी ली है। देखिए इस तरह से ये श्यामा तुलसी है फ्रेंड। इसके बाद मैंने ये जराकुश लिया है। देखिए फ्रेंड, ये जराकुश होता है, ये कफ और जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये मैंने 2 चम्मच सौंठ पाउडर लिया है, इसे अदरक पाउडर भी कह सकते हैं, या इसकी जगह पर अदरक को कद्दूकस करके ले सकते हैं। ये मोटी इलायची है और 2 ये बड़े 2 दालचीनी के टुकड़े हैं छोटे। इसके बाद हम आधा लीटर पानी गरम करेंगे फ्रेंड। देखिए हमारा पानी गरम हो गया है। अब हम इसमें तुलसी के पत्ते डाल देंगे और जराकुश के पत्ते को तोड़कर इस तरह से डाल देंगे। 2 तेज़पत्ता के पत्ते डाल देंगे, दालचीनी डाल देंगे फ्रेंड। और इसके बाद हम अजवाइन डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे। देखिए फ्रेंड, इन सभी चीज़ों को हमने डाल दिया है। अब इसमें सौंठ पाउडर डालेंगे इस तरह से। अब हम खलमूसर में काली मिर्चें और लौंग को और बड़ी इलायची को डालकर अच्छी तरह से मोटा मोटा कूट लेंगे फ्रेंड। इस तरह से हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से कूट लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारा ये कूट कर तैयार है। बिल्कुल इस तरह से फ्रेंड हमें कूट लेना है। अब हम इन चीज़ों को जो काढ़ा बना रहे थे उसमें डाल देंगे इस तरह से। अब हम इन सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से बिल्कुल धीमी फ्रेंड बिल्कुल ही धीमी आंच में पकाना है। इसके बाद हम जब 5-6 मिनट पकते हो जाए तब हम इसमें गुड़ डालेंगे फ्रेंड। आप जितना मीठा पसंद करें आप उतना गुड़ डाल सकते हैं। मैंने लगभग 2 चम्मच गुड़ डाला है। देखिए फ्रेंड, इस तरह से हम गुड़ डालकर इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी या काढ़ा आधा ना रह जाए फ्रेंड। इसका बस यही है कि ये आधा रह जाना चाहिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड, हमारा काढ़ा तैयार है, आधा हो गया है। अब इसे छान लेंगे।